हेलो अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी मैं जा रहा हूँ तोते के लिए फीड ख़त्म है उसकी, तो वो लेने जा रहा हूँ। और थोड़े से मुझे चाहिए पौधे चाहिए, वो लेने जा रहा हूँ वेजिटेबल के। बैगन चाहिए, लेमन चाहिए और थोड़े से जो पुदीना चाहिए, मीट। तो और भी जो कुछ मिल गया इंशाल्लाह आज लेंगे। तो चैनल को लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें। छिकी में चूरी पई होंदी ने। हेलो हेलो कट्टा $3,000। हेलो तो जी कमिंग है। हेलो हेलो तो जी ये आंदी है स्ट्रॉबेरी है। हेलो निक्के निक्के लगियां भी इस नाल ते कोलगंडा लगी पई है। ते ये आंदे वेंगणा दा वेंगण आंदे वेंगण वेंगण ये हुन लासा वेंगण अज वेंगण भी लाने आ। तूरियां लाइयां ने ऐसे ही सारियां ऐसा ਉਹ ਛੱਤੇ तक खड़ सकता ते इंशाल्लाह तूरियां। पुदीना आंदे इसदा ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸ਼ਰਬਤ। ਸਪਰਾਈਟ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਉਸ ਵਿੱਚ, ਪੁਦੀਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗ੍ਰੈਂਡ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਉਸ ਵਿੱਚ ਲੈਮਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਨਮਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸ਼ੂਗਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਬੁੱਢੀ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਹੈ, ਬੁੱਢੀ ਰਾਈ ਪਈ ਚੀਨੋਣਾ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪੱਤੋਰੀ ਖਾਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਥੂਮ ਲੱਗੇ ਇਸ ਪਰੇ ਤੇ ਇਹ ਆਂਦੀ ਹੈ ਭਾਅ ਹੁਣ ਆਂਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਭਾਅ ਪਾਸਾ ਇਹ ਡੰਗਰਾਂ ਦੀ ਭਾਅ ਵੇ। ਤੇ ਸੁਆ ਹੋਰ ਸ਼ਕੀਲ ਭਾਅ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਆਈ ਹੈ ਫਟਾਫਟ ਭਾਅ ਸ਼ਾ ਪਾਵਾਂ ਸਵੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਆਉਂ ਕਰ ਛੋੜਨਾ ਹੈ रे। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। ਭਾਅ ਪਾਣੀ है, गुडी करनी है, रोटी भी करनी है ते बूटे ने गमले यार चेंज करने पड़ते गमले लेके गमले के तो पहाड़े तो नहीं वंजा ना दे त्रोड़े पड़ के आना ना मट्टी दे यार। ये समझो उस ताले कटे इस ना लगसी पाइन एप्पल। हाँ इस साल ना लगा इस नाल काटने या काट के से मिट्टी ला कुछ पाने या सो। हाँ मामे दी कुआड़ी ना सड़ हाँ ना मामे दी कुआड़ी ना मड़ो सड़सा ते ऐसा टंग सा वो उत्ते ये उधर भी कोई लगे सी साडा उधर ला ना उधर भी कि नहीं।